तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। तो मैं हूँ आर के एंड स्वागत है आप सबका एक और नए ब्लॉग में। तो अभी आप देख सकते हैं कि हम लोग पेट्रोल पंप पे हैं और अभी बाइक में पेट्रोल भरवा रहे हैं। तो बने रहिए ब्लॉग पे कंटिन्यू। और दोस्तों, आज हम राइड करने वाले हैं दूधी से चौपन तक। तो चलिए चलते हैं, बने रहिए मेरे साथ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हाईवे का नज़ारा जो कि पूरा क्लीन है। और हम लोग अभी चल रहे हैं और गाड़ी का स्पीड लगभग 40 से 50 के आसपास होगी। और आपको मैं आगे दिखाऊंगा, तो चलिए चलते हैं। और अभी आप लोग देख सकते हैं हम लोग अभी क्रॉस कर रहे हैं एक ब्रिज को। तो दोस्तों, आई होप आपको यह ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।